जय हिंद दोस्तों। सरकार हमारे साथ डिवाइड एंड रूल का खेल खेल रही है। जब से टूर ऑफ ड्यूटी योजना लागू हुई है तो क्या करा है, उन्होंने बच्चों को दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया है। जो बच्चे आंदोलन कर रहे थे और जो बच्चों का एग्जाम या फिजिकल कुछ नहीं हुआ था उनके लिए फॉर्म निकाल दिया गया है और साथ ही साथ 2 साल का एज रिलैक्सेशन दे दिया गया है। तो सरकार ऐसा क्यों कर रही है, बच्चों को डिवाइड क्यों कर रही है? क्योंकि इन्होंने पहले भी हिंदू मुस्लिमों को अलग अलग में डिवाइड करा था, ऐसे ही हमारे को डिवाइड कर रही है। किस प्रकार, जैसे आर्मी के फॉर्म निकाल कर जिन बच्चों का आर्मी का फिजिकल क्लियर हो चुका है या जिन बच्चों का पेपर हो चुका है उनका रिजल्ट नहीं आया है, तो इसलिए उन्होंने फॉर्म निकाल दिया। किस लिए? ताकि बच्चे कम हो जाए और आंदोलन में जनसंख्या कम हो और सरकार अपनी मांग पूरी कर सके, सरकार अपनी टूर ऑफ ड्यूटी को लागू कर सके। उनका काम शुरू हो चुका है बच्चों को 2 हिस्सों में डिवाइड करना। मैं सरकार से यही कहना चाहूंगा, आप या तो टूर ऑफ ड्यूटी को लागू करना चाहते हैं तो साथ ही साथ क्या करना पड़ेगा, आपको खुली भर्ती भी लागू करनी पड़ेगी। जो बच्चा 4 साल के लिए जाना चाहता है वो 4 साल के लिए जाए और जिसे 15 साल के लिए जाना है वो उसे 15 साल के लिए भेजे। हमारे देश का जवान एक तो बॉर्डर पे रहता है तो अपनी माता बहनें और वाइफ अपने बच्चों को दूर रखकर वो बॉर्डर पे सिक्योरिटी करता है, हमारे देश की सेवा करता है। जो हमारे नेताओं के पीछे बड़े बड़े अफसर होते हैं वे सेवा करते हैं, इनकी पेंशन बंद करी जा रही है। पर ऐसा क्यों? जो बड़े बड़े नेता MP MLA होते हैं इनको भी 2 साल के लिए या 4 साल के लिए रखो ना। सरकार तो 5 साल के लिए बनती है, 4 साल का क्या रूल बनाया है आप लोगों ने? 2 साल के लिए अगर नेताओं को रखे और जितने भी MP MLA हैं वो अगर 1 घंटा भी काम करे या 1 दिन भी काम करे ना, उनकी पेंशन बंद ही रहती है, पूरी जिंदगी भर बैठ कर खाते हैं दोस्तों वो। अगर ऐसा हमारे फौजी भाइयों के लिए अगर पेंशन बंद कर दी जाए तो वे अपना घर कैसे चलाएंगे? वो अपने माता और बहनों से इतनी दूर रहकर बॉर्डर पे रहकर सिक्योरिटी करते हैं, हमारे देश की रक्षा करते हैं, उन दुश्मनों से बचाते हैं जिन दुश्मनों से हमें खतरा है। और हमारे देश के नेता ही हमारे लिए दुश्मन बन रहे हैं, हमारे देश के युवा जंग लड़ रहे हैं, हमारे ही देश में इतने दंगे हो रहे हैं। किस लिए? हमारी सरकार जो है, हमारी सरकार हमारी मांग क्यों नहीं सुन रही? जितने भी आप लोगों ने योजना या बिल बनाए हैं जितने भी योजना और बिल बनाए हैं किसी भी लोगों को पसंद नहीं आया। GST लागू हुआ था जब किसी को पसंद नहीं आया, नोटबंदी हुई थी जब लोगों के सर फूट रहे थे, किसान आंदोलन हुआ था उसमें भी जब भी आप किसानों के सर फूट रहे थे कितने किसान मरे थे। और साथ ही साथ हमारे युवाओं में आज से 100 युवा हमारे जो सुसाइड कर चुके हैं उनका हिसाब कौन देगा? हमारी सरकार तो कान बंद कर बैठी है। और साथ ही साथ युवाओं को लड़ने पे और जो हमारी ये पुलिस डिपार्टमेंट वगैरह इनको आपस में भिड़वाने में कितना मजा आ रहा है हमारी सरकार को। ऐसे ही वो हिंदू मुस्लिम में वो करते हैं, अलग अलग करते हैं, उनको अलग अलग बांटते हैं। हमारा खून एक है दोस्तों, हमें एकजुट होकर रहना होगा। जो बच्चे 4 साल के लिए तैयारी कर रहे हैं ना, आप लोगों को भी उनका सहयोग करना है। जो बच्चे फिजिकल दे चुके हैं, जिनका बच्चों का एग्जाम हो चुका है, अगर आप उनका साथ दोगे तो सरकार हमारी सुनेगी। और 1.5 साल के बाद क्या होने वाला है, इनके वे आने वाले हैं, क्या कहते हैं, इलेक्शन आने वाले हैं। तो इसलिए क्या करेगी सरकार 2 से 3 हिस्सों में डिवाइड करेगी। साथ ही साथ क्या करेगी, जिन बच्चों को उठा के लेके जाएगी उन पे केस बनाएगी और साथ ही उन बच्चों को फिजिकल की तैयारी करने के लिए फॉर्म सोमवार से 1-2 दिन के अंदर आपके आ जाएंगे तो वहाँ से बच्चे बंटने स्टार्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों आप लोगों को बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है। हमारी सरकार हमारे साथ खेल रही है, हम उनका साथ देना है और एकजुट होकर रहना है जिससे कि टूर ऑफ ड्यूटी को वापस करना है। और साथ ही साथ हमें फौजी भाइयों को पेंशन दिलानी है। हमारे फौजी जो भाई हैं वो अंदर से हमारे साथ हैं, बट सरकार क्या कर रही है, ऐसा नहीं करने दे रही है उनको, क्योंकि वो अपनी मनमर्जी कर रही है। अपनी जो हमारे देश के जवान की पेंशन बंद कर रहे हैं, क्या उससे देश की इकोनॉमी बढ़ जाएगी? नहीं बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि इतना पैसा तो ये खुद बर्बाद कर चुके हैं। और दोस्तों मैं ये कहना चाहूँगा, जो पुलवामा हमला हुआ था उसमें 42 हमारे जवान शहीद हुए थे, उसकी आज तक कोई जाँच क्यों नहीं बैठी? अगर कोई एक सिंगर मर जाए तो उसकी CBI जांच, IB जांच, सब जांच बैठा देते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे लोगों में इतना ज़्यादा क्राउड हो जाता है सिंगर को लेके, बट एक जवान जब शहीद होता है उसके लिए कोई क्राउड नहीं होता या उसका कोई साथ देने के लिए कोई नहीं है। जो हमारे गलवान वैली है उसमें चाइना वालों ने क्या करा है, रोड बना लिया, अपने कैंप लगा लिए, आज तक उसका कोई हिसाब रहा? हमारी सरकार क्या आंधियों के बैठी है? सरकार ही एक साथ दे रही है दूसरे देश का, तो हमारे देश वालों का क्या साथ देगी? हमारे युवाओं का ही साथ नहीं दे रही तो हमारे साथ क्या सरकार खड़ी होगी?
दोस्तों हमारी सरकार का काम क्या है? हमारी सरकार का काम है हमारे युवाओं की बात सुनना, हमारे देश के नागरिकों की बात सुनना। दोस्तों मैं आप लोगों से यही कहना चाहूँगा, बस आज इतना ही। और दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक मत करना या चैनल को सब्सक्राइब मत करना या बेल आइकन मत दबाना, पर मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगा हर एक दोस्तों तक हमारी वीडियो को जरूर शेयर करना। और सरकार से हमारा यही सवाल है, और दोस्तों आप लोगों का भी यही सवाल है, तो आप मेरे को कमेंट में बताएं और दबाकर हमारी वीडियो को शेयर करें और उन बच्चों तक पहुँचाए, उन नेताओं तक पहुंचाए कि हमारा सवाल क्या है, हमारे देश में हमारे युवाओं के लिए कुछ सुविधा क्यों नहीं हो रही है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।